दुबई सैलाब के बारे में हमने हाल ही में एक वीडियो यूट्यूब पर अपलोड की, जिस पर आपने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया। दुबई, अमान और दूसरे अरब ममालिक में होने वाली बारिश की वजह से आने वाले सैलाब के बारे में हमने एक साल पहले कुरान और हदीस की रोशनी में अपनी वीडियो में बता दिया था। अरबों में आने वाले सैलाब की मुकम्मल तफसील जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करें। दुबई में मंगल के रोज़ होने वाली बारिश को आज पूरे 5 दिन मुकम्मल हो गए। दुनिया का सबसे जदीद शहर दुनिया का सबसे बेबस शहर नज़र आने लगा। वहाँ का निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया और अभी तक वहाँ से पानी नहीं निकला। मज़ीद मालूमाती वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और हमारी वीडियो को शेयर करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुँच सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।